Hello everyone. So in this tutorial, series of the SEO tutorials, we are discussing about robots.txt file in this tutorial. But first of all, what is robot.txt, guys? It is a simple txt file, nothing else, right? In which you have to define what content can search engine see and which content cannot, right? That means in a simple language, which content are allowed or accessible for the robots of any search engine and which was not, right? मतलब ये होता है कि अगर for example कि हमें कोई भी पेज या तो वेब पेजेस हमारी साइट में से अगर कोई भी सर्च इंजन के रोबोट्स को एल्गोरिथम को नहीं बताना है, right? तो हमें एक फाइल बनानी पड़ती है, वो है robots.txt। वो क्या करेगी, हम उस फाइल को हमारे रूट फोल्डर में, यानी कि जहाँ भी हमने होस्ट किया है हमारी साइट को, वहाँ पे अपना रूट फोल्डर होगा ही, राइट? तो वहाँ पे हम उसको फाइल को सिंपली पुट कर देने की। यहाँ पे देखो, ये मेरा ब्लॉग की robot.txt है, राइट? मेरा ब्लॉग है जो inspiration.blogspot.in। यहाँ पे मैंने दो लाइन तीन लाइन की robot.txt फाइल बनाई। सो लेट्स अंडरस्टैंड व्हाट इज robot.txt एंड हाउ यू कैन क्रिएट द robot.txt फाइल, राइट? So, first of all, we are just going with the some syntax and parameter. There are four things which will be generally used in the robot.txt. First is user agent. User agent means robots. Here we will put name of the robots. That means name of the search engine that you would like them to search or not, right? Then after allow, this is the second parameter, that means which thing or which item from your site allow to search engine. Then after disallow, that means which item are not allowed to search engine robot from your site, that we have to put over here in the disallow. And last one is comment, or that is put with the has set comments. These are the four things only which will be included in the robot.txt file, nothing else. Now we are starting with the basic syntax of robot.txt. Suppose if you want to Google to go anywhere in our website, that means whatever they would like to search, they can search, right? We have to put that kind of thing. Then we have to implement robot.txt like this: user agent colon Google bot. This is the Google bot, right? Google's robot. Then after we have to put this hello over here blank. That means our Google bot will be go anywhere into our website, into the website, right? Then after, suppose if you want to prevent MSN, like Microsoft robot, to crawl any part of the website, that means we have to prevent MSN bot, right? So the syntax is user agent same to same, and then we have to put MSN bot over here, and then after disallow, and then slash. That means Google का, sorry, MSN bot का जो भी robot है वो हमारी site में किसी भी page को, web page को find out नहीं करेगा, क्योंकि हमें disallow में slash कर दिया है, right? Then after अगर हमें सभी search engine को कोई particular directory में अंदर नहीं जाने देने का है, तो हम क्या implement करेंगे? User agent same to same रहेगा यहाँ से, मैं भी copy कर लेता हूँ, user agent, और यहाँ पे star, that means all the robot, all the search engine robot, right? Including MSN, Google, Yahoo and everything. What we need to disallow colon, हमें temporary file जो हमारी generate होती है वो किसी भी search engine को find out की permission उसे नहीं देनी है find out करने की, right? तो क्या करेंगे, tmp slash. Then after
हमें कोई अगर लॉग फाइल वगैरह कुछ लॉग करना है रोबोट के लिए तो क्या करेंगे, यहाँ पे लॉग नाउ, होप यू अंडरस्टैंड दिस थिंग राइट। नाउ थर्ड वन, ट्राउल डिले यूजर एजेंट कोलन स्टार, मतलब सभी सर्च इंजिन सभी रोबोट क्राउल डिले यहाँ पे मैं फाइव। देखो अब ये क्या है, यूजर एजेंट मतलब आप समझ गए कि सभी सर्च इंजिन, क्राउल डिले मतलब यहाँ पे हमने सेकंड्स में 5 सेकंड्स में यहाँ पे टाइमर एक रख दिया है। कभी कभी क्या होता है कि हमारा जो हमारी साइट है उसमें हमने SEO तो कम्प्लीटली कर लिया है, लेकिन जहाँ पे हमने हमारी साइट को होस्ट किया है वो सर्वर शायद कभी कभी होल्ड हो जाता है या तो किसी भी प्रॉब्लम की वजह से साइट को लोड होने में तकलीफ होती है राइट। तो यहाँ से हम पहले से ही गूगल के या तो कोई भी सर्च इंजन के रोबोट को पहले से ही वाकअप कर देते हैं कि आप जब भी हमारे साइट में विजिट करने के लिए आए या तो हमारे पेज को किसी भी पेज को इंडेक्सिंग करने के लिए आए उसके पहले आपको 5 सेकंड का डिले लेना है तो हमारी साइट पे कोई नेगेटिव इफेक्ट नहीं पड़ेगी राइट। देन आफ्टर है पैटर्न मैचिंग, पैटर्न मैचिंग मीन्स नथिंग एल्स, सपोज नाउ व्हाट इज पैटर्न मैचिंग, यूजर एजेंट कॉपी टू कॉपी यहाँ पे हम कर लेते हैं। देन आफ्टर दिस एलो अभी देखो यहाँ पे क्या हुआ, सभी सर्च इंजिन स्टार मतलब सभी सर्च इंजिन के रोबोट को प्राइवेट नाम से जो भी डायरेक्टरी हमारी हमारे रूट में से स्टार्ट होती है वो सभी को ब्लॉक कर देने की है। दैट मीन्स उसको विजिट करने की नहीं है, उसको इंडेक्सिंग या तो रैंकिंग करने की नहीं है, क्योंकि कभी कभी हमारे जो रूट फोल्डर है उसमें कई बार ऐसी डायरेक्टरियाँ होती है जो कि एडमिन में होती है, एडमिन पैनल में होती है, तो कोई भी रूट सर्वर में होती है कि भाई प्राइवेट से 2 3 4 5 प्राइवेट अंडरस्कोर होम, प्राइवेट अंडरस्कोर जो अबाउट, प्राइवेट अंडरस्कोर जो मेनो, ऐसे कोई भी डायरेक्टरी होती है। तो ये क्या होगा कि अभी जो भी हमारे प्राइवेट नाम से जो भी डायरेक्टरी स्टार्ट होती है और वो हमारे रूट फोल्डर में पड़ी है वो सभी को ब्लॉक कर देगा, दैट मीन्स वो विजिट नहीं करेगा कोई भी सर्च इंजन राइट। एंड देन आफ्टर अगर आपको किसी भी पर्टिकुलर पेज को डिसअलो करना है राइट तो वो भी आप कर सकते हैं। वो ऐसे होते हैं यूजर एजेंट मतलब सभी स्टार है तो, और यहाँ पे हम डिसअलो कर देते हैं पर्टिकुलर पेज स्टार डॉट ASP तो अभी क्या होगा इससे कि हमारा जो डॉट ASP वाला एक्सटेंशन के जो भी डॉट ASP वाले एक्सटेंशन से जो भी पेज बना है वो सभी क्या होगा ब्लॉक हो जाएगा राइट ओके। एंड देन लास्ट में आता है सिर्फ साइट मैप का एड्रेस, ये साइट मैप और रोबोट डॉट txt दोनों ही कहाँ पड़े रहते होंगे, हमें उससे रूट फोल्डर में ही पुट करना है साइट मैप फाइल और रोबोट डॉट txt बोथ। नाउ यहाँ पे हम डालेंगे इसकी GP कोलन स्लैश स्लैश यहाँ पे आप आपका रूट एड्रेस www.inspiration.store.blogspot.in एंड देन sitemap.xml यहाँ पे आप अपना एड्रेस पुट करने का है राइट। कि अभी क्या होगा, देखो गाइस साइट मैप जो भी सर्च इंजन का रोबोट है वो पहले तो हमारी साइट को इंडेक्स करने से पहले क्या करेगा कि हमारी रोबोट डॉट txt फाइल देखेगा, इसमें ये देखेगा कि कहाँ पे मुझे जाना है कहाँ पे मुझे नहीं जाना है, कि क्या क्या मेरे लिए ब्लॉक है और क्या क्या मुझे इंडेक्स करना है क्या क्या नहीं करना, ये सब देख लेगा। बाद में लास्ट में यहाँ पे आएगा कि अभी साइट में फाइल कहाँ पे पड़ी है, तो यहाँ पे हमारा लोकेशन उसे मिल जाएगा कि साइट में फाइल है वो रूट में ही पड़ी है। तो रोबोट डॉट txt जैसे ही वेरीफाई करेगा देन आफ्टर दे विल बी मूव इन टू दी साइट में फाइल साइट में डॉट xml फाइल। साइट में फाइल से क्या होता है, साइट में फाइल क्या है
वो हम दूसरे वीडियो में नेक्स्ट वीडियो इससे नेक्स्ट ही वीडियो है उसमें डिस्कस करेंगे राइट। और साइट में फाइल कहाँ से बनाई जाती है, कैसे पुट करते हैं, उसमें क्या क्या होता है, वो हम सब सब नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे राइट। अगर अभी भी आपको robot.txt में कोई प्रॉब्लम है या तो नहीं समझ में आया है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए और मुझे बताइए, वी विल सॉल्व दैट राइट। थैंक यू सो मच।